हे गाइस व्हाट्स अप, दिस इज़ गोपाल कलोड़ा एंड वेलकम टू न्यू ब्लॉग। सो गाइस अभी टाइम हो रहा है सुबह के 10 बज रहे हैं और मैं अभी छत के ऊपर आ चुका हूँ नहा धो के धूप सेकने के लिए, बिकॉज ठंड स्टार्ट हो गई है और काम भी लगभग पूरा हो गया है गांव का। अभी हवा चल रही है बहुत मस्त वाली और आज धूप भी बहुत तेज़ है, तो आसमान पूरा साफ़ है आप देख सकते हैं। और हमने छत के ऊपर ये मारचू है और पीछे वाला वो गैत होते हैं जो स्टोन को ठीक करते हैं। मैं दिखाता हूँ आपको, ये सब सुखाने के लिए डाल रहे हैं और फिर इनसे निकालेंगे दाल। गाइस ये है गैत, इसकी होती है गैत की दाल और इससे स्टोन की बीमारी सही हो जाती है इसको खाने से, बिकॉज ये बहुत ज़्यादा गर्म होती है तो ये पिघला देती है स्टोन को। और गाइस आज धूप बहुत तेज़ आ रखी है और आसमान पूरा ही साफ़ आप देख सकते हैं। और खेतों में भी लगभग सभी लोगों ने हल लगा दिया है, कुछ लोग रह रखे हैं अभी हल लगाने के लिए। गाइस ये डाल दिया है मम्मी ने झंगोरा सुखाने के लिए, ये है झंगोरा और बगल में है कोदा, थोड़ा सा रह रखा था तो इसको भी सुखाने डाल दिया है। गाइस अभी हो रहा है टाइम 11:30 और मैं जा रहा हूँ अभी रोड पे, बिकॉज हिमांशु की कॉल आई थी कि रोड पे आ जाए कि बिकॉज हमारा गाड़ी का पीछे का टायर स्कूटी का वो फिर से पंचर हो गया था, तो हिमांशु उसे लमगांव लेके गया था तो वो टायर सही करके आ गया है, तो अभी उसे फिट करेंगे रोड पे। तो इसलिए मैं रोड पे जा रहा हूँ अभी। और पता नहीं क्यों आजकल वो कंटिन्यू पंचर हो रहा है, परसों भी पंचर हुआ था, उससे पहले भी एक दिन पंचर हुआ था, तो तीसरी बारी पंचर हो गया है। तो एक दो हफ्ते में 2-3 बारी पंचर हो गया है टायर, तो पता नहीं कुछ क्या प्रॉब्लम हो रही है या कोई रात में कर देता है पंचर, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो अभी हालांकि टायर तो उसने ठीक करा के आ गया है पंचर लगवा के, तो अभी उसे फिट करने जा रहा हूँ मैं रोड पे। सो गाइस अभी पहुँच चुका हूँ रोड पे, ये देख सकते हैं आप। और गाड़ी का पीछे का टायर स्कूटी का ये खोल रखा है इन्होंने और सही करके लेके आ गया है, तो अभी इसको करते हैं फिट यहाँ पे। ये चाबी ढूंढ पड़ेगा यार अपना, करते आप हुक्म है। फाइनली गाइस अभी टायर फिट कर दिया है गाड़ी पे, अब घर जा रहे हैं वापस, तो बाद में जाएंगे मार्केट, उसके बाद चाबी वापस करने और टायर भी और ज़्यादा कसवाने के लिए उसी के पास जाएंगे, बिकॉज चाबी से जितना टाइट होना था उसने उतना तो हो गया, बट और ज़्यादा टाइट नहीं हो रहा है, तो उसे अभी टाइट करेंगे लमगांव जाके मैकेनिक के पास। तो अभी चलते हैं घर वापस, और पसीना ही पसीना आ गया, ये देख सकते हैं आप, टायर बड़ी मुश्किल से फिट हुआ है। और गाइस यहाँ पे मम्मी ने बो दी है राई, अब देख सकते हैं हरी सब्जी होगी यहाँ पे कुछ दिनों में। गाइस अभी बज रहे हैं दोपहर के 1:30 बज रहे हैं और धूप हो रही है बहुत तेज़, और हम खेत में आ रखे हैं अभी। और पीछे हिमांशु आप देख रहे होंगे उधर लेके जा रहा है घर। ये आता है गाइस गाय भैंस के चारे के काम, तो ये सुखाने डाल रखा था खेतों में इस तरह से,
तो अभी इसको घर लेके जाएंगे पूरा, देख सकते हैं आप। और धूप अभी बहुत तेज़ हो रही है और ये हमारा गांव है। फाइनली गाइस घर पहुंच गया हूँ पौधे लेके। ये देख सकते हैं आप, पराली है एक तरह से, तो इसको अभी पेड़ पे लगाएंगे। और मम्मी आ रही है खेत से, तो उसके बाद लगाते हैं इसे पेड़ में। सो गाइस बहुत ज़्यादा थकान लग गई है, अभी दोपहर से लेके आ रहे हैं कंटिन्यू घर पे, तो अभी बहुत ज़्यादा थकान लग गई है। इस ब्लॉग को करते हैं यहीं पे समाप्त। आई होप आपको आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए दोस्तों। और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मिलते हैं गाइस ऐसे किसी नए ब्लॉग में, तब तक अपना ख्याल रखिए। टिल देन बाय, आई लव यू सो मच।